सो हेलो गाइज एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं सॉफ्ट और लाउड S1 साउंड। आप सब लोगों को पता है कि S1 साउंड क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को नहीं पता तो मैं आप लोगों को ये चीज कंफर्म कर देता हूँ कि S1 साउंड क्या होता है, फिर लाउड S1 साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है और सॉफ्ट S1 साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा, आप लोगों को समझ में आएगी चीजें। तो वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा और पूरा देखिएगा, क्योंकि एक एक चीजें समझने के लिए एक एक स्टेप पर आप एक चीज हो सकता है कि स्किप कर दें। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले S1 साउंड क्या होता है। S1 साउंड होता है जब हमारा ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व बंद होता है। ठीक है, ट्राइकस्पिड वॉल्व कहाँ पे होता है? राइट के अंदर, मतलब राइट हर्ट के अंदर, और लेफ्ट हर्ट के अंदर अपना प्रेजेंट होता है मिट्रल वॉल्व या फिर बाइकस्पिड वॉल्व। जो जब वो बंद होता है तो वो कंडीशन, जब वो बंद होता है तो उस कंडीशन के अंदर वो एक साउंड प्रोड्यूस करता है, उस साउंड को बोलते हैं हम S1 साउंड। ठीक है, अब हम आज के वीडियो के अंदर क्या डिस्कस करने वाले हैं? हम डिस्कस करने वाले लाउड S1 साउंड और दूसरा सॉफ्ट S1 साउंड। लाउड S1 साउंड का मतलब आपको शब्दों से ही समझ में आ रहा है। लाउड का मतलब तेज, मतलब तेज जब आवाज प्रोड्यूस होगी तो लाउड S1 साउंड, और सॉफ्ट मतलब आराम से प्यार से जब बंद हो जाएगा अपना वॉल्व तो सॉफ्ट S1 साउंड प्रोड्यूस होगा। अब कौन सी कंडीशन होती है जब अपना लाउड S1 प्रोड्यूस होगा और कौन सी कंडीशन होती है जब अपना सॉफ्ट S1 साउंड प्रोड्यूस होगा? तो मैं आप लोगों को समझाता हूं। सबसे पहले अपना जो लाउड साउंड प्रोड्यूस होगा वो लाउड साउंड प्रोड्यूस होगा अपना हाइपर डायनेमिक्स के अंदर। ठीक है, तो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अपन ने लेफ्ट वेंट्रिकल का अपन एग्जाम्पल लेके, मतलब लेफ्ट हार्ट का एग्जाम्पल लेके चलते हैं। हाइपर डायनेमिक्स के अंदर क्या होगा? अपना जो अपना वेंट्रिकल होगा जब वो आधा फील्ड रह जाएगा, मतलब जब अपना जो वेंट्रिकल है, एक तो होता है ओवरफिल्ड, एक होता है नॉर्मली जो फील्ड होता है, और एक होता है लेस फील्ड, अंडर फील्ड होता है। ठीक है, जब अपना हार्ट के अंदर जो लेफ्ट में होगा, अपना लेफ्ट हार्ट होगा, जब वेंट्रिकल अंडर फील्ड होंगे तो मान लीजिए अपना यहाँ तक फिल हुआ और अपने जो वॉल्स है वो यहाँ पर है। ठीक है, अब यदि वो अपना जो ब्लड है वो यहाँ तक, मान लीजिए यहाँ तक फील्ड हुआ, एग्जांपल ले लेते हैं, अगर मान लीजिए अपना ब्लड यहाँ तक फील्ड हुआ तो जब वो वॉल्स बंद पहली बात तो मान लीजिए वॉल्व अपने दूर है और वो ब्लड की वजह से पास आ जाएंगे, और जब पास आ जाएंगे तो वो प्यार से बंद हो जाएंगे, उसमें सॉफ्ट साउंड होगा, मतलब उसके अंदर किसी प्रकार का साउंड प्रोड्यूस नहीं होगा। लेकिन जब अंडर फील्ड है अपना ब्लड और तो वो अपने वॉल्व दूर दूर होंगे, और दूर दूर वॉल्व होंगे, जब वो बंद होंगे तो एक तेजी से बंद होंगे, क्योंकि दूर वॉल्स है। मान लीजिए अपन एक तो अपन ये ताली ऐसे ऐसे बजाते हैं तो साउंड कम आया, लेकिन अपन यहाँ से यहाँ बजाएंगे तो अपना साउंड ज्यादा आया। ठीक है, तो यदि पास से बंद होगा तो सॉफ्ट S1 साउंड प्रोड्यूस करेगा, और यदि दूर से बंद होगा तो कौन सा साउंड प्रोड्यूस करेगा? एस सॉरी दूर से होगा तो लाउड S1 साउंड प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, तो जो जब अपना लाउड S1 होगा तो हाइपरडायनेमिक्स कंडीशन होगी, अपना जो वेंट्रिकल है वो हाफ मतलब अंडर फील्ड होगा, और अंडर फील्ड कंडीशन के अंदर क्या होगा? लाउड S1 साउंड प्रोड्यूस होगा। दूसरी कंडीशन अपनी आती है जो स्किनी पीपल होते हैं। स्किनी मतलब जो पतले पीपल होते हैं, उनके अंदर जब अपन स्टेथोस्कोप से जब हार्ट बीट रेट चेक करेंगे तो मतलब अपन चेक करेंगे जब उसकी स्टेथोस्कोप से, तो स्किनी जो पतले पीपल होंगे उसके अंदर किसी भी प्रकार की ओबिसिटी या कुछ भी नहीं प्रेजेंट होगा, इस वजह से भी वो साउंड है जो लाउड साउंड सुनाई दे सकता है अपन को। ठीक है, फिर तीसरी कंडीशन आती है अपनी टेकीकार्डिया। टेकीकार्डिया मैंने आप लोगों को पहले बता दिया कि टेकीकार्डिया क्या होता है। जब अपना हार्ट का साउंड हाई होता है, 100 बीट से भी ऊपर चला जाता है, उसको बोलते हैं टेकीकार्डिया कंडीशन। अब इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट कंडीशन और है, वो मैं आपको अगले वीडियो में अच्छे से बता दूंगा, लेकिन अभी आपको नॉर्मल समझा देता हूँ। जब टेकीकार्डिया अपना होता है तो जो नॉर्मल ईसीजी होती है, नॉर्मल ईसीजी के मुकाबले में ज्यादा पी वेव बन जाती है टेकीकार्डिया के अंदर एक इंटरवल के अंदर। ठीक है, और जो ब्रेडिकार्डिया होता है, ब्रेडिकार्डिया के अंदर जो पी वेव का जो इंटरवल होता है वो ज्यादा लेता है, मतलब पी आर इंटरवल है जो छोटा हो जाता है टेकीकार्डिया के अंदर। ठीक है, इस वजह से ज्यादा पी वेव बन जाती है नॉर्मल ईसीजी के मुकाबले में। तो अब यदि पी आर इंटरवल छोटा होगा, मैं आपको समझाता हूँ। यदि मान लीजिए पी आर इंटरवल आपका छोटा है, आपने ईसीजी का वीडियो देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि पी आर इंटरवल क्या होता है। ठीक है, अब यदि आपका मान लीजिए पी आर इंटरवल छोटा है तो आपकी जो फीलिंग है वो भी छोटे इंटरवल में कम फीलिंग हो पाएगी, और कम फीलिंग हो पाएगी तो आपका जो वेंट्रिकल है दोबारा अंडर फील्ड रह जाएगा, और यदि आपका वेंट्रिकल दोबारा अंडर फील्ड रह गया तो इस कंडीशन के अंदर भी आपका लाउड S1 साउंड प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो ये कंडीशन हो जाएगी अपने लाउड S1 साउंड प्रोडक्शन के लिए। पहला हो गया अपना हाइपरडायनेमिक्स, दूसरा हो गया अपना टेकीकार्डिया की कंडीशन, तीसरा हो गया अपना स्किनी पीपल, मतलब जो लोग पतले होते हैं, बहुत ज्यादा पतले होते हैं। ठीक है, और चौथा एग्जांपल हो गया पी आर इंटरवल अपना छोटा हो जाएगा। ठीक है, पी आर इंटरवल छोटा हो गया तो वही अंडर फीलिंग हो जाएगी। अब अपन लेते हैं सॉफ्ट साउंड के लिए। सॉफ्ट साउंड कब? जब आराम से प्यार से बंद हो जाएगा और हार्ट के अंदर किसी भी प्रकार की आवाज नहीं आएगी। ठीक है, तो सबसे पहले इसके अंदर कंडीशन अपन हाइपोडायनेमिक्स ले लेते हैं, जैसा आपको समझ में आ जाएगा। हाइपोडायनेमिक्स के अंदर क्या होगा? अपना जो ब्लड का जो अपना वेंट्रिकल है वो ओवरफिल्ड हो जाएगा। ठीक है, मतलब मान लीजिए यहाँ पे वॉल प्रेजेंट है तो यहाँ तक ओवरफिल्ड हो गया, और ओवरफिल्ड हो जाएगा तो अगर मान लीजिए आपके वॉल दूर है तो वो पास पास आ जाएंगे, और पास आ जाएंगे तो वो आराम से मतलब सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस करेगा। ठीक है,
तो पहली कंडीशन हो गई अपनी हाइपोडायनामिक्स। फिर उसके बाद अपन अगली कंडीशन की बात करते हैं तो ब्रेडिकार्डिया। ब्रेडिकार्डिया के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि इंटरवल बढ़ जाएंगे, मतलब अगर नॉर्मल के अंदर मान लीजिए 2 पी वेव बन रही है एक इंटरवल के अंदर, और तो टेकीकार्डिया के अंदर 3 पी वेव बनेगी और ब्रेडिकार्डिया के अंदर 1 पी वेव बनेगी। ये मैं आपको जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ, ये कोई एक्यूरेट कंडीशन नहीं है, ठीक है। तो ब्रेडिकार्डिया के अंदर कम बनेगी तो क्या होगा, ओवरफिलिंग हो जाएगी, ठीक है। ब्लड क्या हो जाएगा, ओवरफिल्ड हो जाएगा इस कंडीशन के अंदर भी। लाउड एस साउंड प्रोड्यूस होगा टेकीकार्डिया के अंदर और सॉफ्ट एस साउंड प्रोड्यूस होगा ब्रेडिकार्डिया के अंदर, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया। अब अगली कंडीशन अपनी आ जाती है, वो आ जाती है अपना एम्फाइसीमा, ठीक है। एम्फाइसीमा के अंदर क्या होगा, एम्फाइसी के अंदर जो अपने लंग होंगे वो लंग अपने एक्सपेंड हो जाते हैं क्योंकि उसके अंदर इलास्टिसिटी की वजह से, ठीक है। अपने लंग एक्सपेंड होकर जो अपना हर्ट होता है हर्ट के आगे आ जाते हैं, ठीक है। हर्ट के जब आगे आ जाएंगे तो जब आप स्टेथोस्कोप लगाएंगे तो आपको, जैसे आपने देखा था ना, एग्जाम्पल लिया था, स्किनी जो पीपल होते हैं, स्किनी पीपल के अंदर तेज आवाज आ रही थी क्योंकि डायरेक्ट क्योंकि बीच में कोई ओबिसिटी कुछ प्रेजेंट नहीं थी। वैसे ही एम्फाइसीमा जब किसी के होगा तो जब लंग्स आगे आ जाएंगे, एक बलून लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा, तो जब अपन स्टेथोस्कोप लगाएंगे तो वो हर्ट पीछे हो जाएगा तो भी सॉफ्ट साउंड आपका सुनाई देगा, ठीक है। एक कंडीशन होती है ओबिसिटी वाले पीपल, मतलब जो लोग मोटे होते हैं जिनका अच्छा खासा फैट होता है, उसके अंदर भी सॉफ्ट साउंड की कंडीशन आती है, उसके अंदर भी सॉफ्ट साउंड सुनाई देता है, ठीक है। तो आप लोगों को डिफरेंस पता चल गया। एक और कंडीशन होती है, वो होती है कैल्सीफाइड वॉल्व, मतलब आपके जब वॉल्व कैल्सीफाइड हो जाते हैं, कैल्शियम का डिपोजिशन बहुत ज़्यादा हो जाता है आपके वॉल्व्स के अंदर, तो क्या हो जाते हैं वो वॉल्व्स के अंदर बहुत मतलब ज़्यादा कैल्सिफिकेशन की वजह से वॉल्व के अंदर उतना साउंड प्रोड्यूस नहीं होता, इस वजह से वो सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस करता है। सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस करता है तो बहुत धीरे से बंद होगा तो बहुत सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस करेगा, ये कंडीशन होती है कैल्सीफाइड वॉल्व के अंदर, ठीक है। तो आप लोगों को पता चल गया कि लाउड S1 साउंड कब होता है, सॉफ्ट S1 साउंड कब होता है। एक बार मैं दोबारा डिफरेंशिएट करके बता देता हूँ। लाउड S1 के अंदर कंडीशन होती है टेकीकार्डिया, स्किनी पीपल और अपना PR इंटरवल का छोटा होना, और एक कंडीशन होती है हाइपरडायनामिक्स। और एक जो सॉफ्ट S1 साउंड होता है उसके अंदर क्या क्या कंडीशन होती है, एम्फाइसीमा, ब्रेडिकार्डिया और अपना जो कैल्सिफाइड वॉल्व होंगे उसकी वजह से, ठीक है। और एक अपना हाइपोडायनामिक्स। तो आप लोगों को पता चल गया कि लाउड S1 और S2 साउंड कैसे होते हैं, कैसे प्रोड्यूस होंगे, कैसे आप लोगों को पता चलेगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।